हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए कोई रेसिपी लेके नहीं आई हूँ। आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़रूरी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप कप सिरप भी कह सकती हैं। आप इसे छोटे बच्चे से लेकर किसी भी एज के बच्चे को दे सकते हैं। मेरा भी 2.5 साल का बेटा है, जिसे मैं ये देती हूँ। छोटे बच्चे में सर्दी, खांसी, जुखाम को जड़ से ख़त्म करने का सबसे आसान उपाय शेयर करने जा रही हूँ। और इसे आप दिन में 2 से 3 बार अपने बच्चे को पिला सकती हैं। बच्चे की खांसी है जो जड़ से ख़त्म हो जाएगी। इस होम रेमेडी से बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा। तो इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक छोटा टुकड़ा अदरक का लिया है। इसी के साथ जो दूसरी चीज़ ली है वो है तुलसी के पत्ते। 8 से 10 तुलसी के पत्ते लिए हैं। इन दोनों को अच्छे से हम धो लेंगे। सबसे पहले हम अदरक का छिलका उतार लेते हैं। अगर आपके बच्चे को कफ है, खांसी है, जुखाम है तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब हम अदरक को कद्दूकस कर लेंगे। यहाँ पर अदरक है जो कद्दूकस हो गया है। अब इस सिरप को बनाने के लिए मैं गैस पे रखूँगी पैन। इसमें मैं डालूँगी एक छोटा गिलास पानी। पानी में उबाल आने देंगे। पानी में उबाल आ चुका है तो अब इसमें हम डाल देंगे तुलसी के पत्ते। इसी के साथ इसमें मैं डालूँगी अदरक जो हमने कद्दूकस कर लिया था। सभी को मिलाते हुए पकने देंगे 5 से 6 मिनट तक। इसे पकाते हुए मुझे 5 से 6 मिनट हो चुका है और इसका कलर भी है जो हल्का हल्का चेंज हो गया है। अब ये हमारी होम रेमेडी बनकर तैयार हो गई। अब इसे अलग बर्तन में हम छान लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे शहद। शहद 1 चम्मच के लगभग शहद हम लेंगे, डाल देंगे। शहद मैंने डाल दिया है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और ये हमारी बहुत ही ज़्यादा असरदार होम रेमेडी बनकर तैयार है। कफ हो, कोल्ड हो, खांसी, जुखाम के लिए। और अब आप इसे अपने बच्चे को पिला सकती हैं। इसे आप बच्चे को दिन में 3 बार पिला सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होम रेमेडी है। अगर आप इसे रेगुलर 3 दिन तक पिलाएंगे तो बच्चे को खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी और बच्चे को काफ़ी आराम मिलेगा।